बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज रात से मंगल 26 अगस्त और आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान, जबकि 28 29 अगस्त से लेकर 3 सितंबर के दौरान भी मुल्क के बेशतर इलाकों में वक्फे के साथ गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मज़ीद तूफ़ानी मूसलाधार और शदीद सैलाबी बारिशों के हवाले से नई ताज़ा और बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर लें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक ताकतवर लो प्रेशर सिस्टम और मगरबी सिलसिले के ज़रिए असर आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान आज रात से मंगल बुध 26 27 अगस्त के रोज़ कश्मीर, बल्तिस्तान, पेशावर, बनू कोहाट, दीर, चित्राल, सवात समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली इलाकों में और ख़ास तौर पर आज़ाद कश्मीर, जम्मू कश्मीर समेत कश्मीर के बेशतर अजला में और लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, ख़ास तौर पर नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, हफ्साबाद, लाहौर डिवीजन्स, कसूर समेत शुमाल मशरकी पंजाब और कश्मीर के इलाकों में मुख्तलिफ मकामात पर 100 मिलीमीटर से लेकर 300-400 मिलीमीटर तक शदीद तूफ़ानी बारिशों के बायस नदी नालों में तुग़यानी और दरियाओं में शदीद सैलाब का ख़तरा। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं, 24 से 48 घंटों के बाद 28 29 अगस्त से लेकर 3 सितंबर के दौरान मज़ीद ताकतवर मानसून हवाओं और मगरबी सिलसिलों के ज़रिए असर एक मरतबा फिर से कश्मीर के बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत सुबह पंजाब के बेशतर इस्लाम में और सुबह सिंध और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मज़ीद तूफ़ानी और मूसलाधार शदीद बारिशों का इम्कान होगा। रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों में आज रात से मंगल बुध 26 27 अगस्त के रोज़ तूफ़ानी सैलाबी मानसून बारिशों का फोकस कश्मीर समेत लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात समेत शुमाल मशरकी पंजाब के इलाकों पर होगा, जबकि 28 29 अगस्त से लेकर 3 सितंबर के दौरान एक मरतबा फिर से कश्मीर के बल्तिस्तान, पेशावर समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में और लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, हफ्साबाद, मियांवाली, फैसलाबाद, सरगोदा, साहिवाल डिवीजन, जलैया, भक्कर, फतेहपुर, चौक आजम, मेलसी, विहाड़ी, बुरेवाला, मुल्तान, डेरा गाजी खान, बहावलपुर डिवीजन, रहीम यार खान, सादकाबाद, चोलिस्तान, फोटाबाद, चिश्तियाँ, हासुलपुर, चांगटोबा, टेक्सिंग समेत सुबह पंजाब के बेशतर अजला में और थरपारकर, नगर पारकर, मिट्टी, इस्लामकोट, उमरकोट, सखर, लाड़काना, जकबाबाद समेत सुबह सिंध और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मज़ीद तूफ़ानी और मूसलाधार बारिशों का इम्कान, जिसकी वजह से आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान भी मुल्क के बेशतर शुमाली इलाकों में शदीद बारिशों के बायस अर्बन फ्लडिंग, लैंड स्लाइडिंग, नदी नालों में तुग़यानी और दरियाओं में शदीद सैलाब का ख़तरा बरकरार रहेगा, जबकि इसी दौरान मौसम भी इंतहाई शानदार होगा। वेदर लवर्स, अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।